तो दोस्तों आज मैं बेहतरीन ऑफर्स के बारे में लेके आया हूँ, जिसमें जियो सिम यूज करने वाले के लिए बहुत ही बढ़िया और शानदार ऑफर लेके आया है। तो मैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो कृपया करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। हम जानते हैं कि जियो सिम यूज करने वाला कौन सा ऑफर लेके आए, तो मैं आप सभी से बता देना चाहता हूँ कि जियो ने एक नया अपडेट लेके आया है, जिसमें आप अपने मोबाइल फोन की टोन को आप एक अच्छी लुक दे सकते हैं, जैसे एयरटेल, वोडाफोन, टेलीनॉर इत्यादि बहुत सारा सिम है जिनमें आपको टोन लगाने का पैसा चार्ज करते हैं तो भी आपके टोन लगते हैं। तो आज मैं जियो ऐसी बेहतरीन ऑफर के बारे में लेके आया है। तो चलिए हम बताते हैं जियो फोन के बारे में। तो चलिए हम सबसे पहले प्ले स्टोर में जाते हैं और इसमें जियो म्यूजिक टाइप करते हैं। चलिए ऊपर में आ गया तो चलिए इसको टाइप कर देते हैं। चलिए दोस्तों हम इसको इंस्टॉल करते हैं। चलिए दोस्तों इंस्टॉल हो गया, अब इसको ओपन करते हैं। डन कर देते हैं। सर्च करते हैं, इसमें गाने का सर्च करते हैं लव सॉन्ग। चलिए इसमें आ गया तो पहले हम इसमें इसी को भी टाइप करते हैं। चलिए इसी को टाइप करते हैं। फिर गाना प्ले हो गई है। आप यहाँ पर देख रहे हैं सेट जियो टोन, तो इस पर क्लिक करते हैं। 4 रुपये टाइप कर देते हैं। चलिए सेट हो गई है। देखिए यहाँ पर मैसेज भी आ गया है जियो टोन के लिए तरफ से। चलिए हम दिखा देते हैं। देखिए डियर कस्टमर, जियो टोन सर्विस हैज बीन एक्टिवेट ऑन योर जियो नंबर इतना है और वैलिड टाइम 24 अप्रैल 2019। चार्जेस 002 एक्टिव टू डिडक्टिव। प्लीज कॉल इतना या SMS टू स्टॉप टू इतना नंबर पे। थैंक यू टीम जियो। यानी आपको स्टॉप करना है तो इसमें इतना इतना पर कॉल करना है 1552223 पर, या आप SMS कर सकते हैं 5678 पर 9 पर। यानी आपको बंद करना है तो बोल रहा है। तो चलिए हम छोड़ देते हैं, अभी तो स्टार्ट किए हैं। ये मेरे जियो टून सेट हो गई है। तो हम मैं दिखा देना चाहता हूँ इस फोन पर एक कॉल करके जिसमें गाने की आवाज़ है। चलिए बाय करते हैं। तो चलिए दोस्तों हम दूसरे मोबाइल में कॉल करके दिखा देते हैं आपको टोन कैसे लगाएं। तो यहाँ पर टाइप करते हैं अपना नंबर। देखिए दोस्तों गाना बज रही है। आपको यकीन हो गया ना? तो चलिए हम काट देते हैं।
आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा तो कृपया लाइक कर दीजिए और कमेंट बताइए कैसा लगा। और आप नए हैं तो कृपया करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ताकि चलिए धन्यवाद।